नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल हेल्थ प्लस में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने लाया हूँ एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट जिसका नाम है कफ किल। कैसी भी खांसी हो दोस्तों, सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, गले में प्रॉब्लम हो, कैसी भी छाती में प्रॉब्लम हो, बलगम जमा हुआ हो दोस्तों, उसके लिए बहुत ही अच्छी खांसी की दवाई है ये। और इसमें जो भी मिला हुआ है वो शाखा है, तुलसी है, गिलोय है, मुलाठी है, कोचोर है, चावा है, काली मिर्च है, सौंठ है, पिपली है, जाकी अमला है, बैडा। और दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे प्रोडक्ट मिले हुए हैं। दोस्तों देखो, इसका MRP है 90 रुपये। और दोस्तों जिसको भी ये चाहिए हो वह अपने लिए कॉल कर सकता है।